इंक्रीज हो रहा है। एग्जॉस्ट में आपको बेसिक जो थम्पी साउंड होता है ना वो मिलता है आपको। ना ज़्यादा लाउड है ना एकदम कम साउंड है, मीडियम साउंड बोल सकते हैं इसमें। में जो है ना थम्पी साउंड ज़्यादा आता है। एंड वो जो डुक डुक साउंड चाहिए ना आपको, वो सिर्फ और सिर्फ आपको इंदौरी में ही मिलेगा। अगर आप सिर्फ डुक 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 साउंड सुनेंगे, मतलब इसमें कैसा